अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं, फिट फाट है माशाल्लाह, सब मज़े में हैं। हमारी दुआ है कि आप सब जहाँ रहें खुश रहें और अल्लाह पाक आपको सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी नसीब फरमाए। इसी दुआओं के साथ हम अपना आज व्लॉग स्टार्ट करते हैं। उनके लिए सरप्राइज़ रखा हुआ है, ये बजरी पैरेट लेके आए हैं। ये इसके अंदर कवर किए हैं, अभी बच्चे आ आएंगे तो फिर ये दिखाएँगे उनको पैरेट। ठीक है माशाल्लाह जी। अब वो आएंगे तो उनकी फीलिंग चेक करते हैं। ये पार्सल रात हमें आ गया था तो बच्चों को नहीं पता, ये सीधा मैं ऊपर लेके आ गया था। अब बच्चे आएंगे फिर इंशाल्लाह आपको ये पार्सल दिखाते हैं जी। ले जी, बच्चों को बुलाते हैं अब उनको सरप्राइज़ दिखाने के लिए। बेटा आ जाओ भी, खैरुनिसा वो आ रहे हैं जी माशाल्लाह। आ जाओ जी, आ जाओ। क्या हाल है, ठीक हो? आई बाबा पहले आ गए, आपसे पहले ऊपर आ गए हैं। नहीं, मैं पहले आ गया था आज ना। आ जाओ। मेहदी क्या कर रहा है भाई? आ जाए आ जाए, ये डक तंग करती है जी बच्चों को। हाँ जी, मैंने एक चीज़ रखी हुई है अभी आपके लिए। मैंने अभी एक चीज़ रखी हुई है आप लोगों के लिए। बताऊं कि ना बताऊं? बताऊं वाली मेहदी मुस्लिम? यस। अब चीज़ क्या है जी? ये चीज़ है कि ये देखें, ये कुछ मैंने कवर किया हुआ है। ये देखें ज़रा, पीछे होकर खड़े होके ये काट लेगा। पीछे होके नहीं, आवाज़ नहीं इसकी आती, आवाज़ नहीं आती। पीछे हो जाओ, पीछे हो जाओ। क्या होगा मेहदी बताओ? मेहदी बताएगा क्या है? नहीं, आप बताओ क्या होगा? नहीं, हाँ ये तो है। नहीं, उसमें क्या होगा? नहीं नहीं, इसके दोस्त भी नहीं। बताओ फिर क्या है? नहीं, रैबिट भी नहीं। और पूछो क्या हो सकता है? क्या ये? हाँ जी, ये नहीं, डक नहीं है, डक नहीं। मुझे तो लगता है सिल्वर फीमेल है। नहीं, वो मिली नहीं अभी यार। हाँ जी बोलो। हैं जी? स्पैरो भी नहीं। पास पहुंच गए हो आप, बस पास पहुंच गए हो। बर्ड है कोई? है बर्जी। इसका दोस्त है कोई? इसका दोस्त क्या नहीं, इसके दोस्त ही हैं इनके। बजरी पैरेट। पैर खैर जो मैं उठाता हूँ जी, एक ये देखें माशाल्लाह, ये देखें जी। मैं सही कह रहा हूँ कि बजरी पैरेट होंगे। हाँ जी, ठीक है। अब ये बताओ कैसे हैं अब? बहुत प्यारे हैं। अली मुस्लिम ठीक है? अब आपने यही कहा। काटते भी हैं। हाँ जी, काटते भी हैं। हाँ जी, अब देखें जी। बाबा जी सही नहीं है यार, इसको निकाल दिया फिर पकड़ेंगे कैसे? नहीं, कैसे पकड़ेंगे? जैसे मुर्गी को ट्रैप लगा के बुलाया था वैसे ही। नहीं, अब बाबा को इतना टाइम हो जाएगा, फिर बाबा कैसे पकड़ेंगे इनको यार? ये तो बहुत टाइम लग जाना है। हम लोग पकड़ लेंगे। ये फ्लाई करने वाले हैं बेटा। हमने कौन सा दरवाजा खोलना, केज में ही रहेंगे ये लोग। लेकिन यार इतना बड़ा केज देखो माशाल्लाह, इतना बड़ा केज है ये। और इसमें ठीक है, केज में ठीक है यार। यार ये तो कोई बात ना हुई। हाँ भी, मेहदी क्या कहते हैं? मेहदी छोड़ना कि ना? नो, मेहदी मेरे साथ है, कहता नहीं। मेहदी छोड़े के ना? नो भाई, मेहदी कहते हैं नो। हाँ जी, चूजा आया हुआ है। हाँ चूजा लेके आए हुए हैं जी। अब चूजे के साथ खेलो ये यार, ये उड़ाएंगे तो। इनके साथ खेलना है। उनको भी क्या करना है? खोल उड़ा दें कि ना? ना कहता है। केज में छोड़ो कि नहीं? यस। कॉकटेल्स को भी छोड़ो और इनको भी छोड़ो। केज में पकड़े नहीं जाएंगे। नहीं, छोटे से केज में नहीं अच्छे लगते, बड़े केज में अच्छे लगते हैं। हाँ। यार ये मेहदी बता दे, अगर मेहदी यस कर देगा तो फिर। ओह, मेहदी तो यस कर दिया। नहीं नहीं करना पड़ेगा। खेलेंगे वैसे वो खेलेंगे नहीं, उड़ जाएंगे बेटा, वो पूरे केज में ऐसे फैल जाएंगे, फिर हम कैसे? कर लेंगे ना। वो हैंड टेम भी नहीं, ये नहीं होते हैंड टेम यार।
वो दूसरा वो पैरेट आएगा, ग्रीन वाले पैरेट जो आएंगे ना, उनके साथ आप खेलते रहना। कॉकटेल्स को हैंड कर लेते वो तो हो जाते हैं। कॉकटेल भी नहीं, ये बड़े हैं ना, वो छोटे बेबी होते हैं हैंडटेल। मेहदी बता देगा। मेहदी यस के नो? यस नहीं, बस मेहदी ने कह दिया। यस फिर देख लेना, मैंने नहीं पकड़ना। आपने पकड़ने हैं। तो फिर मैंने नहीं, फिर मैं बाबा जो खोलेगा वही पकड़ेगा। चलो ऐसे ही कर ले फिर। मुस्लिम खोलो। हमने खोलना इसको और इसको भी खोलना है। आज सारे बर्ड तो निकाले नहीं अभी हमने। खोलने लगी हूँ। ये देखते हैं जी, माशाल्लाह वो अंदर ही है जी, सारे बर्ड अभी अंदर ही हैं। ये फीजन जो है जी, ये बेचारा सैड हुआ बैठा रहता है। ये मोनी उठ के ऊपर आई है। ये खाना शाना खा के ना तो फिर अंदर आ जाते हैं, क्योंकि बाहर इनको धूप लगनी शुरू हो जाती है। ये देखिए जी मोर साहब, ये आ जाते हैं अंदर। वो पिजन का पेड़ एक इधर बैठा हुआ है, ये एक पिजन इधर बैठा है जी। ये देखें जी, चेक करें। बाबा जी इन्होंने तो सारे खोल दिए। ओ यार किसने खोल, वो देख उड़ा दिए। देख लो यार फिर। अब डर भी रहे हैं ये लोग। ये देखिए जी माशाल्लाह, केज का माहौल जरा चेक करते हैं। ये आप खोल दिए जी, ये सारे ही खोल दिए। ये देखो ये फ्लाई कर रहे हैं जी। ये माशाल्लाह क्या लग तो प्यारे ही रहे हैं वैसे। ये देखिए, ये देखिए जी, अब ये भी चिपके बैठे हैं। ये देखें, ये देखिए जी माशाल्लाह, ज़रा माहौल चेक करें। ये लग तो खूबसूरत रहे हैं, लेकिन मेरी मिन्नत में इजाफा कर दिया जी। और वो देखो, वो निकल रहे हैं जी। वो देखें, वो उड़ गया। ये निकल रहे हैं जी, ये उड़ रहे हैं जी। ये देखें, ये चेक करें जी, माहौल वाकई खूबसूरत हो गया। ये लो दरवाज़ा बंद कर दो फिर अंदर वाला। ये देखो चकोर भी उड़े जो उनको देख के। ये देखें, ये देखें जरा, ये देखें वाइट वाला। ये देखें, ये आ गया जी, कौन निकल के आ गया। देख लो मेहदी की हरकतें, देख लो मेहदी। ये अच्छा किया आपने यार, नहीं अच्छा किया आपने। ये देखिए, अब ये कॉकटेल भी उड़ा दिया। ये बैठे हैं सारे आगे, इधर भी बैठे हैं। वो वाइट वाला उधर है, ये छोटा। ये देखे करीब से। अब ठीक है, अब नहीं, यहाँ से नहीं निकलते अब वो देखे, वो काउंटर हो रहा है। ये अब आप खेलने लग गए तो मुझे मैं इनको कैसे पकड़ेंगे फिर? अब पकड़ना कैसे है, खोले क्यों है? अब इनको लाके मजा आ रहा है ना। वो देखिए, ये कागज इकट्ठे हो गए हैं जी ऊपर लगे हैं। हम लोग तो कैरम बोर्ड खेलने लगे। अच्छा चलो ठीक है यार। अब देखें जी, अब ये खेल में लग गए हैं। और ये वो चेक करें ज़रा, माहौल तो वाकई खूबसूरत लग रहा है जी। उड़ते अच्छे लग रहे हैं जी। हाँ जी, गुलाब तो दोगे मुझे, मैं इनको पकड़ लूंगा। गुलाब के साथ पकड़ लोगे? चलो ठीक है।
ये जी आज पैरेट लेके आए थे, पैरेट आपके सामने उड़ा दिए बच्चों ने। ये माशाल्लाह मोर आ गया जी हमारा, बाहर आ गया। वो टेल काफ़ी माशाल्लाह लंबी हो चुकी है। वो देखो मोर ने क्या कर रही है। नहीं उसको करने दो, लगी रहने दो, क्या करती है वो। ये देखिए मोरनी माशाल्लाह देखेंगी। मोरनी भी पर खोलती है यार, ऊपर उड़ते हैं। ये देखें ये बैठे हैं अब, ये सारे जालियों पे लाके बैठ गए हैं अब। वो ऊपर इधर भी वो काकटल देखें इधर बैठे हैं। क्या आप ज़ैनब कैसे पकड़े इनको? पूछ लो मुझसे, क्यों पूछ रहे हो? आपने भी तो साथ ही थी। ये भी तो कहती है खोल दिए। मैंने आपको बता तो दिया था, जब ये लोग इन्होंने सारे खोले थे, इन्होंने तो खोले। हाँ वो देखो आप पकड़ा है जी उसको। ये नहीं पकड़ा जाएगा आपसे, पकड़ के दिखाओ फिर आप। अब पकड़ के दिखाओ। नहीं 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 नहीं। ये देखें जब उसको पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं और डरते भी हैं आप। और निकल गया। अब जैन खैर देखे पकड़ती है। तो जो ग्लव्स लेके आते ग्लव्स के साथ पकड़ लो। ग्लव्स तो दो। और देखिए पकड़िए। खैर से कोशिश करिए, पकड़ लेंगी। नहीं पकड़ा जा रहा। पकड़ लूंगी, दंदी काटने में आ रहा है। पकड़ लिया है मैंने। पकड़ लिया, दंदी काट रहा है। वाह वाह, टाटा टाटा। ये देखो ज़ैनब रैबिट को ज़ैनब खिला रही है जी। भूखा तो नहीं है? नहीं, मैं तो उसको वो खिला रही थी। खिलाओ तो से और उतार के ना। नहीं भाग गया। चलो इधर रख लो बस, ठीक है आ जाएगा खुद ही। अब मुझे लगता है बारिश आने लगी है। वो देखिए मौसम जो है काफ़ी एकदम से बदल गया है। ये देखिए खुश तो है वैसे बढ़ जैसे ना। वो ज़ैनब के पीछे आ गया था। इसकी फ्लाई इसकी भी कम लगती है मुझे। ये देखिए ना आप खुश हो रहे हैं बाबा को तंग करके। ये देखा हवा चलनी शुरू हो गई है, तेज हवा। किस चीज़ की? अच्छा वो तो देती है, रोज ही देती है। इसको नहीं पकड़ाना अब। दो कैसे? हाँ चलो ये रख लो बेटा। अंडा खाया था। हाँ ये रख दो आप अंडा, ये नहीं आप इसको लेना। अंडा रख लो यार। टंकी के अंदर इतने ज्यादा, कभी पिंक देती है, कभी रेड देती है, कभी ऑरेंज देती है। अब कल मुझे लग रहा है इसने ब्लू दे देना है। आज कलर बाकी चेंज दिखाओ ये देखे ना, ब्राउन ऑरेंज ब्राउन सा आज है। जो है ना ज्यादा कलर इसमें है। चलो उधर रख लो बेटा। हाँ जी आप लोग देखो, ये देखिए जी रैबिट मजे में माशाल्लाह खाना खा रहे हैं आप। हाँ जी खैर एक मिनट देखते हैं इसको। ये पकड़ता है नो, पकड़ा जा नहीं रहा इससे। वो देखें क्या बात, वो ऐसे ही है। ओ वो देखे माशाल्लाह जी। ये सीन चेक करें जी, ये सीन। वो देखो वो चील आ रही है ऊपर, वो चील आ रही थी इनको पकड़ने। वो चील आई थी पकड़ने इनको, वो बैठ गई चील।
हमला कर दिया था जी अभी। वो जाके बैठ गई है दूर। ये अली मुस्लिम का चैलेंज देख लें जी, ये इसको पकड़ना चाहता है, ये पकड़ ही नहीं हो रहा इससे। ये देखिए, नहीं हुआ, नहीं हुआ। वो पकड़ लिया। वो देखो, ये देखो पकड़ लिया। चलो छोड़ दें, ज्यादा नहीं दबाते भी नहीं है। ये काट दी नन्ही, आए नन्ही काट दी। और नन्ही काट दी। अब बोलो, लो जी, अब खैरन साहब का चैलेंज शुरू हो गया जी। खैरन साहब देखें, पकड़ दिया उसको। हाँ देखें, आपको आज की हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर